बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काली खांसी का बेहतरीन टोटका। अगर किसी को काली खांसी हो रही है तो और किसी दवा से ना जा रहा है तो आप ये उपाय करें। इंशाअल्लाह ये उपाय करते ही काली खांसी खत्म हो जाएगी। लहसुन की कली 21 दाना ले लें और धागा में गूंद कर हार बना लें और जिनको काली खांसी हो रही है उसके गले में ये हार डाल दें। डालते ही 2 से 3 दिन में काली खांसी खत्म हो जाएगी।